देखिए जी, आज सांभर इडली बनेगा। उसके लिए मैंने ये सब्जियां तैयार हो रही हैं, सांभर की तैयारी हो रही है। लौकी है, कद्दू है, प्याज है, गाजर है, चुकंदर है। इस बीट रूट इसलिए डाल रही हूँ कि थोड़ा सा डाला है मैंने, आधा, कि इसमें सांभर का कलर बहुत अच्छा आएगा। ये इडली बन गई और ये चटनी बन गई। आज बनाया मैंने इडली सांभर। ये देखिए जी, ये सांभर, चटनी, इडली। वाह, आज का ब्रेकफास्ट।